हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैकेनिकल टेक हिंदी। और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इंजन में नॉकिंग का प्रॉब्लम क्या होता है, ये प्रॉब्लम कैसे शुरू होता है और अपने इंजन को नॉकिंग से किस तरह से बचाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि नॉकिंग क्या होता है। तो जब भी इंजन में नॉकिंग का प्रॉब्लम अराइज होता है तो ये प्रॉब्लम अनवांटेड प्रेशर वेव जनरेट करता है। अब इस अनवांटेड प्रेशर वेव की वजह से इंजन के कंपोनेंट्स के आपस में टकराने की वजह से हम लोगों को अनप्लीजेंट साउंड सुनाई देता है, जैसे कि कट कट कट। इस तरह का साउंड जब भी इंजन रनिंग में होता है वो सुनाई देता है। अब ये जो अनवांटेड प्रेशर वेव है उसके वजह से इंजन के कंबशन प्रोसेस के टाइम पे इंजन के सिलेंडर का वॉल डैमेज हो सकता है। यहाँ पे मैंने इन इमेजेस के थ्रू आपको दिखाया है कि किस तरह से नॉकिंग का प्रॉब्लम इंजन के वॉल को डैमेज करता है। अब बात करते हैं कि वो क्या प्रोसेस है जिसके थ्रू इंजन में नॉकिंग का प्रॉब्लम आता है। तो ये जो नॉकिंग का प्रॉब्लम है वो मेनली एसआई इंजन्स में आता है, यानी कि वैसे इंजन जिनमें कंबशन प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए स्पार्क प्लग का यूज किया जाता है। अब ये डिपेंड करता है फ्यूल के ऑटो इग्निशन क्वालिटी के ऊपर में। इसका मतलब ये हुआ कि फ्यूल की वैसी क्वालिटी वो जो कि फ्यूल को कंप्रेस्ड होने पे उसे ऑटो इग्नाइट कर दे, उसे जला दे आसानी से। अब ये देखा जाता है कि इंजन के कंबशन चैम्बर के अंदर में अगर ऑटो इग्निशन टेम्परेचर जितना ज़्यादा होगा तो वो इंजन से जो नॉकिंग का प्रॉब्लम उतना ही कम आएगा। अब इस कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह समझने के लिए हम लोग इंजन के कंबशन प्रोसेस के ऊपर में आगे डिटेल में बात करेंगे। जब पिस्टन कंप्रेशन स्ट्रोक के एंड में टॉप डेड सेंटर पे पहुंचता है उस टाइम पे स्पार्क प्लग एक स्पार्क प्रोड्यूस करता है। अब ये स्पार्क एयर फ्यूल के कंप्रेस्ड मिक्सचर को इग्नाइट करता है और इस तरह से ये कंबशन प्रोसेस को स्टार्ट करता है। अब कंबशन प्रोसेस के स्टार्ट में क्या होता है कि जो स्पार्क प्लग से स्पार्क निकल रहा है वो सिर्फ वैसे मिक्सचर को इग्नाइट करता है जो कि स्पार्क प्लग के साथ कांटेक्ट में होते हैं। अब जैसे ही ये मिक्सचर इग्नाइट हो जाते हैं उसके बाद क्या होता है कि ये फ्लेम आगे बढ़ने लगता है और इस तरह से होल एयर फ्यूल का जो मिक्सचर होता है वो इग्नाइट हो जाता है। एयर फ्यूल के मिक्सचर के इग्नाइट होने के वजह से सिलेंडर के अंदर में हाई टेम्परेचर और प्रेशर फोर्स जनरेट होता है। अब वैसे मिक्सचर जो कि बर्न हो चुके हैं, जो कि जल चुके हैं, वो क्या करते हैं, जो फ्रेश मिक्सचर होते हैं जो कि अभी जले नहीं हैं उनको सिलेंडर के दूसरे एंड में स्पार्क प्लग से सेपरेट करते हैं। वो स्पार्क प्लग से उन्हें दूर रखते हैं। अब क्या होता है कि जैसे ही ये फ्लेम जो कि यहाँ पे मैंने रेड एरो से दिखा रखा है, ये फ्लेम एक्सपैंड करते हैं, आगे बढ़ते हैं, तो वो क्या करते हैं, वैसे मिक्सचर जो अभी जले नहीं हैं उनको ये कंप्रेस्ड करते हैं। इस कंप्रेशन के वजह से एयर फ्यूल का वैसा मिक्सचर जो कि बर्न नहीं हुआ है, जो कि अभी इग्नाइट नहीं हुआ है, उसका टेम्परेचर और प्रेशर इंक्रीज होने लगता है। अब अगर ये टेम्परेचर ऑटो इग्निशन टेम्परेचर तक पहुंच जाए, यानी कि वैसा टेम्परेचर जहां पे फ्यूल खुद ब खुद इग्नाइट हो जाए, खुद ब खुद जलने लगे, अगर वैसा टेम्परेचर तक पहुंच जाए तब क्या होता है कि ये जो फ्यूल है वो खुद ब खुद इग्नाइट होने लगते हैं। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हो कि अलग से ही ये इग्नाइट होने लगे हैं और इनका जो मेन फ्लेम से जो आ रहा है उनसे कोई भी कांटेक्ट नहीं होता है। और ये फ्लेम जो नए फ्लेम है वो जो मेन फ्लेम है उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करने लगते हैं। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हो कि ऊपर से नीचे आ रहा है स्पार्क प्लग का फ्लेम और ये जो खुद ब खुद इग्नाइट हुए हैं मिक्सचर, उनका फ्लेम उनके ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। अब जैसे ही ये ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे फ्लेम के फ्रंट्स आपस में टकराएंगे, आपस में कोलाइड करेंगे, तो उनके वजह से हाई प्रेशर वेव जनरेट होता है इन फ्लेम्स के टकराने की वजह से। अब इसके वजह से क्या होता है कि हम लोगों को इंजन से अनप्लीजेंट साउंड सुनाई देता है, जिससे हम लोग नॉकिंग कहते हैं। और ये नॉकिंग का जो प्रोसेस है वो सिलेंडर के वॉल को भी डैमेज करता है। फ्रेंड्स, आप इस ग्राफ के हेल्प से देख रहे हो कि जो फिगर 1A है वो ये दिखा रहा है कि नॉर्मल कंडीशन में कंबशन चैम्बर का टॉप व्यू क्या होता है, किस तरह से स्पार्क प्लग से स्पार्क निकलता है और उनका फ्लेम एक सिंगल डायरेक्शन में जाता है। जो फिगर 1B है वो ये दिखा रहा है कि जब नॉकिंग का प्रॉब्लम इंजन में नहीं हो, जब कंडीशन आइडियल हो, उस टाइम पे पावर स्ट्रोक के दौरान जो प्रेशर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो किस तरह से होता है।
अब जो फिगर 2A और 2B है वो ये दिखा रहा है कि जब इंजन में नॉकिंग का प्रॉब्लम आता है तो किस तरह से जो प्रेशर वेव का जो ग्राफ है वो जिगजैग टाइप का हो जाता है। अब आगे इसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करते हैं कि इस जो ग्राफ है उससे हम लोग को साफ क्लियरली दिखाई दे रहा है कि जो नॉर्मल कंडीशन है यानी कि जो फिगर 1B है वो ये दिखा रहा है कि नॉर्मल कंडीशन में जो प्रेशर वेव है वो यूनिफॉर्म होता है, ठीक है, जो कि व्हीकल को ड्राइव करने के लिए स्मूथली जरूरी होता है। लेकिन जब हम लोग ये देख रहे हैं कि फिगर 2A में उस टाइम पे क्या हो रहा है कि जो फ्रंट फ्लेम जो कि कंप्रेस्ड हो रहा है वो फ्रेश चार्ज को क्या करता है, एक इन सिलेंडर के अलग कोने में उसको कंप्रेस्ड कर देता है जो कि खुद ब खुद सेल्फ इग्नाइट हो जाता है। अब इसके वजह से प्रेशर वेव जनरेट होता है जो कि आप 2B में देख रहे हो कि किस तरह से प्रेशर वेव में रैपिड चेंजेस हो रहा है और इसी वजह से हम लोगों को इंजन से नॉकिंग का प्रॉब्लम आता है, अनवांटेड साउंड सुनाई देता है। अब फ्रेंड्स क्या होता है कि ये जो अपोजिट साइड से जो फ्लेम आ रहे हैं जब तक वो पूरी तरह से इग्नाइट नहीं हो जाते हैं तब तक ये नॉकिंग का प्रॉब्लम सुनाई देते रहता है और जैसे ही ये अपोजिट साइड से आने वाले फ्लेम पूरी तरह से इग्नाइट हो जाते हैं तो जो इंजन से नॉकिंग का आवाज आ रहा है, जो अनप्लीजेंट साउंड आ रहा है वो बंद हो जाता है। अब वैसे फैक्टर्स की बात करते हैं जो कि नॉकिंग को इफेक्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास हुआ है डेंसिटी फैक्टर। तो फ्रेंड्स अगर चार्ज की डेंसिटी जितनी कम होगी उससे क्या होगा कि जो एनर्जी जनरेट हो रहा है वो कम होगा और दूसरी बात है कंबशन चैम्बर के अंदर का जो टेम्परेचर है उसका भी जो राइज हो रहा है वो भी कम होगा और ये दोनों फैक्टर मिलके हम लोगों को नॉकिंग को रोकने में हेल्प करते हैं। अब हम लोग वैसे फैक्टर्स की बात करते हैं जो कि चार्ज की डेंसिटी को इफेक्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है कंप्रेशन रेशियो। फ्रेंड्स कंप्रेशन रेशियो के ऊपर में मैंने डिटेल्ड वीडियो पहले बना रखा है जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई में दे दूंगा, तो आप वहां पे जाके कंप्रेशन रेशियो का डिटेल वीडियो देख सकते हो। तो चलिए कंप्रेशन रेशियो की बात करें तो अगर कंबशन चैम्बर का कंप्रेशन रेशियो ज्यादा होगा, इंक्रीज होगा, वो क्या करेगा, चार्ज की डेंसिटी को इंक्रीज करेगा और इस तरह से जो नॉकिंग का टेंडेंसी है, जो नॉकिंग होने के चांसेस है वो बढ़ जाता है। इसलिए जरूरी होता है कि जो कंप्रेशन रेशियो जो प्री डिफाइंड होता है इंजन के अंदर में वो बढ़िया से सेट हो, वो कम हो। देन जो अगला फैक्टर है जो चार्ज की डेंसिटी को इफेक्ट करता है वो है मास ऑफ द चार्ज इंड्यूस्ड। इसका मतलब ये हुआ कि इनटेक स्ट्रोक के टाइम पे कितना एयर फ्यूल का मिक्सचर कंबशन चैम्बर के अंदर में आ रहा है और ये पूरी तरह से डिपेंड करता है थ्रॉटलिंग प्रोसेस के ऊपर में और सुपर चार्जिंग के ऊपर में। इसलिए अगर हम लोग जो एयर फ्यूल का मिक्सचर जो कि कंबशन चैम्बर के अंदर आ रहा है अगर उसको कम कर देंगे तो उससे भी जो नॉकिंग की टेंडेंसी है वो कम हो जाती है। नेक्स्ट फैक्टर है टाइम फैक्टर। तो फ्रेश चार्ज के ऑटो इग्निशन के लिए यानी कि खुद ब खुद इग्नाइट होने के लिए जितना कम टाइम अवेलेबल होगा इंजन में नॉकिंग होने के चांसेस उतना ही कम होता है। अब आइए वैसे फैक्टर्स की बात करते हैं जो टाइम फैक्टर को अफेक्ट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है इंजन का टर्बुलेंस। अब टर्बुलेंस के बारे में मैं आपको बता दूं कि टर्बुलेंस की वजह से जो इग्निशन का लैग है, मतलब कि जो इग्निशन होने में देरी हो रहा है वो कम हो जाता है और दूसरी बात जो फ्रेश चार्ज का ऑटो इग्निशन के लिए जो टाइम अवेलेबल है वो भी कम हो जाता है। इसलिए जरूरी होता है कि इंजन के जो टर्बुलेंस है उसको इंक्रीज किया जाए, उसको बढ़ाया जाए, ताकि उससे क्या होगा कि जो मेन फ्लेम का स्पीड है वो बढ़ जाएगा और इग्निशन लैग है वो कम हो जाएगा, जिस वजह से इंजन में नॉकिंग होने का जो चांसेस है वो कम हो जाता है। देन जो अगला पॉइंट है वो है स्पार्क प्लग का लोकेशन। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड। अब क्या होता है कि जो ऑटो इग्निशन के लिए जो अवेलेबल टाइम उसको कम करने के लिए जरूरी होता है कि स्पार्क प्लग को वैसे जगह पे लोकेट किया जाए जहां पे क्या हो कि जो मेन फ्लेम का ट्रैवल हो रहा है पूरे के पूरे एयर फ्यूल के मिक्सचर को कंबस्ट करने के लिए वो कम हो। इसलिए क्या किया जाता है कि जनरली स्पार्क प्लग को सेंटर में लोकेट किया जाता है ताकि जो नॉकिंग का प्रॉब्लम है वो कम आए। देन जो अगला है वो है इंजन का साइज। ये भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। अब जितना बड़ा इंजन होगा उतना ही ज्यादा मेन फ्लेम को ट्रैवल करना पड़ेगा एयर फ्यूल के मिक्सचर को पूरी तरह से कंबस्ट करने के लिए। इसलिए अगर हम लोग इंजन का साइज कम रखेंगे तो क्या होता है कि जो नॉकिंग होने के चांसेस है वो कम होते हैं। देन जो अगला पॉइंट है वो है कंबशन चैम्बर। अब फ्रेंड्स क्या होता है कि कंबशन चैम्बर जितना ही कॉम्पैक्ट होगा, जितना ही छोटा होगा, उतना ही कम ट्रैवल करना पड़ेगा मेन फ्लेम को एयर फ्यूल के मिक्सचर को कंबस्ट करने के लिए, जिसकी वजह से क्या होता है नॉकिंग का टेंडेंसी है वो कम हो जाता है। एक और फैक्टर यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि कंबशन चैम्बर में अगर जो हॉट स्पॉट है अगर वो कम हो, यानी कि वैसे स्पॉट जो कि बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, तो उससे क्या होता है कि जो
एयर फ्यूल का जो फ्रेश चार्ज है वो जो इग्नाइट हो रहे हैं वो कम इग्नाइट होंगे, जिसकी वजह से नॉकिंग का प्रॉब्लम भी कम आएगा। नेक्स्ट है टेम्परेचर फैक्टर। कोई भी फैक्टर जिनके वजह से एयर फ्यूल के मिक्सचर का टेम्परेचर सिलेंडर के अंदर में बढ़ जाए, वो सारे फैक्टर नॉकिंग के टेंडेंसी को भी बढ़ाते हैं। अब हम लोग वैसे फैक्टर्स की बात करेंगे जिनके वजह से जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है। सबसे पहला है इनलेट टेम्परेचर ऑफ मिक्सचर। अब जो एयर फ्यूल के मिक्सचर का इनलेट टेम्परेचर है, अगर वो इंक्रीज होगा, उसके वजह से क्या होगा, जो मिक्सचर के ऑटो इग्निशन के चांसेस है वो बढ़ जाएंगे, जिसके वजह से क्या होता है कि जो नॉकिंग की टेंडेंसी है वो भी बढ़ जाती है। अगला पॉइंट है वो है सुपर चार्जिंग। अब सुपर चार्जिंग क्या करता है कि एक तो इनटेक स्ट्रोक के टाइम पे एयर फ्यूल के मिक्सचर को ज़्यादा सिलेंडर के अंदर में भेजता है, और दूसरी बात क्या करता है कि सिलेंडर के अंदर में इन एयर फ्यूल के मिक्सचर का टेम्परेचर को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से नॉकिंग का प्रॉब्लम बढ़ जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है टेम्परेचर ऑफ कंबशन वाल्व। अब ये भी एक मेन रोल प्ले करता है नॉकिंग के केस में। फ्रेंड्स, होता यह है कि अगर सिलेंडर वाल्व का टेम्परेचर, जिसे हम लोग कंबशन वाल्व भी कहते हैं, अगर उसका टेम्परेचर बढ़ जाए, उससे क्या होगा कि जो चार्ज इन वॉल से टकराएंगे वो क्या होंगे, खुद ब खुद सेल्फ इग्नाइट हो जाएंगे, ऑटो इग्नाइट हो जाएंगे, जिसकी वजह से क्या होता है कि नॉकिंग के चांसेस जो है वो बढ़ जाता है। अब हम लोग बात करते हैं कि किस तरह से इंजन को नॉकिंग से बचाया जा सके। सबसे पहला पॉइंट है स्पार्क प्लग का लोकेशन, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब हम लोग स्पार्क प्लग को इस तरह से लोकेट करें ताकि जो मेन फ्लेम जो कि ट्रैवल कर रहा है सारे मिक्सचर को कंबस्ट करने के लिए, वो उसका ट्रैवल डिस्टेंस कम हो। अगला पॉइंट है वो है कि आप चाहे आपके इंजन में एयर कूलिंग हो, वाटर कूलिंग हो, लेकिन वो जो कूलिंग है वो प्रॉपर वर्किंग में होना चाहिए, अच्छे तरह से काम करना चाहिए ताकि इंजन वॉल्व को वो ढंग से कूल कर सके। अगला पॉइंट है वो है कंबशन चैम्बर का डिजाइन। तो कंबशन चैम्बर का डिजाइन इस तरह से होना चाहिए कि कंबशन चैम्बर में जो हॉट स्पॉट है वो कम हो और जो कंबशन चैम्बर का टर्ब्यूलेंस है वो ज्यादा हो। अगला पॉइंट है वो ये है कि अगर हम लोग हायर ऑटो इग्निशन टेम्परेचर फ्यूल का यूज करेंगे या फिर पेट्रोल या डीजल में एडिटिव्स को मिलाएंगे, ताकि क्या हो कि जो नॉकिंग का टेम्परेचर है वो बढ़ जाए, ऑटो इग्निशन नहीं हो। देन जो अगला पॉइंट है वो ये है कि जब कभी आपके इंजन से नॉकिंग का आवाज आए तो आप क्या करो, अगर आप इंजन की स्पीड को बढ़ाते हो तो क्या होगा कि नॉकिंग का आवाज धीरे धीरे करके खत्म हो जाता है, क्योंकि जो अनबर्न फ्यूल है वो जल्दी जल्दी बर्न हो जाते हैं और इस तरह से नॉकिंग का आवाज नहीं आता है। नेक्स्ट पॉइंट है वो है कंप्रेशन रेशियो। अब फ्रेंड्स, कंप्रेशन रेशियो क्या होता है कि जो इंजन के जो सिलेंडर है उसका जो टोटल वॉल्यूम है उसको अगर हम डिवाइड करेंगे क्लियरेंस वॉल्यूम से तो हम लोगों को कंप्रेशन रेशियो मिल जाता है। अब अगर हम लोग इस कंप्रेशन रेशियो को रिड्यूस कर दे, कम कर दे, उससे क्या होगा कि जो नॉकिंग का प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है वो है सुपर चार्जिंग। अब अगर हम लोग सुपर चार्जिंग का जो इफेक्ट है उसको रिड्यूस करेंगे, कम करेंगे, उससे भी नॉकिंग का जो हम लोग अवॉइड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि इंजन में नॉकिंग का प्रॉब्लम क्या होता है, इसे कैसे फिक्स किया जा सकता है और ये क्यों इंजन में अराइज होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब बटन में क्लिक करके सब्सक्राइब कर ले। थैंक यू, गुड बाय।